आम जिले में दुईटी बर्ड फ्लू एपिसेंटर आम आइडेंटिफाई करूँ गोटे है एंडर आ गोटे बालिया दीटा जाक डेराबिस तहसिल अंतर्भुक्त तार 1 किलोमीटर रेडियस जो फार्म दीटा आइडेंटिफाई होती तार 1 किलोमीटर रेडियस जिते फार्म अच्छी जिते फार्म ओनर अच्छा आम आइडेंटिफाई करूँ एवं सबू जगार कलिंग इंस्ट्रक्शन दिखाई कारण जो सैंपल पॉजिटिव आसला आम कलिंग इंस्ट्रक्शन देचु एंडर एपिसेंटर रे 1 किलोमीटर रेडियस 13टी गाँ आसूसी और बालिया एपिसेंटर 1 किलोमीटर रेडियस 20टी गाँ आसूसी एवं एंडर रे 44टी फार्म और बालियार 80टी फार्म आसूची से वर्तमान सुधा एंडर एपिसेंटर रे 3381 बर्ड को कलिंग कराई एवं बालिया एपिसेंटर रे 13577 बर्ड को मध्य कलिंग कराई से भाई भाव आमर 14टी टीम आमर डिप्लॉय होती जो टीम डिप्लॉय होती टीम जो मेंबर अच्छा समस्त को हेल्थ चेकअप कराई एवं प्रोटोकॉल दृष्टि जहाँ व्यवस्था करने कथा तांकर हेल्थ पाई समस्त व्यवस्था कराई आशा करूँ आउ 2 दिन भितर ये फार्म रहिले 1 किलोमीटर रेडियस भितर एंडर आउ बालियार समस्त फार्म समस्त कुकुड़ा को आम कलिंग करूँ एवं ताकू सानिटाइज करूँ प्रॉपर्ली डिस्पोज करूँ नहीं ओनर मान को अनुरोध कराई से क्वारंटाइन रहिबे अनुरोध कराई नजर रखाई स्वाब टेस्टिंग स्वाब टेस्टिंग कल्चर हेल्थ डिपार्टमेंट तरफ आमर सीडीएम तरफ स्वाब कल्चर कराई किंतु कौन जगह लोक मान ह्यूमन इन्फेक्टेड होती ए पर्यंत किसी पॉजिटिव रिपोर्ट आसी ना।